god. Don't give me up. Yes. Double. Yes. छोटी सी तो तुम प्लान नहीं हो, फिर भी तुम बड़ी सी करना चाहती हो, हाँ? बड़ी बनना। तो फ्रेंड्स, बहुत बैड न्यूज़ है। ये मुझे कह रही है मुझे हो गया काज का प्रॉब्लम। मैंने कहा मुझे कहती है मुझे काज का प्रॉब्लम हो गया, मुझे ला कर तुमने लेनी है रोज़ लीडो। फिर मुझे कहती है कि अच्छा लीडो नहीं, मुझे रोज़ तुमने 5 किलो दूध पिलाने। मैंने कहता है अब आप लोगों को पता ही है बारिश में बच्चे क्या करते हैं। मैंने कहा बारिश हो ही रही है तो अब नहा भी लेते हैं और जूलियट को तंग करने में मजा आएगा। ये और मैं बारिश में जा रहा हूँ। जूलियट आओ, ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें माफ करूंगा। तो फ्रेंड अब मजा आएगा जब जूलियट पानी में नहाएगी। इसको नहाने से बड़ा डर लगता है पिशोर नहीं भी है। लोग इसकी क्या बात है, पर के नीचे छुट्टी भी है, टूटा हुआ है, फिर भी इसको शेल्टर बनाया हुआ है। ये घर में जाओ, अच्छा नहीं जाना तो इधर आओ, मैं तुम्हें ऐसी खेल के लेकर चलूंगा। मेरे साथ चलो इसको चेन लगता है डालनी पड़ेगी, नहीं नहाना ना मेरे साथ। जूलियट आज मैं तुम्हें जबरदस्ती नहीं डाली लगाऊं। और यार मशीन मेरी तो सारी अंदर से खुश हो गई, बड़ी सर्दी लग रही है। इधर आओ तो सही वीडियो। आप फ्रेंड्स आ देखना, इतनी सी टोटल हड्डी है, इतना खाती है और इतना मोटा हो गया, ये इतनी मोटी हो गई है। आप लोग देख ही सकते हैं। तो भाई इसको भाई स्टार्ट करते हैं। अब तो क्या रही मैं स्कीन हूँ, चरपाई से सहारा ले रही है। इतनी उम्मीद नहीं थी ना, तो बड़ा काटती हो, चाटती हो, भागती हो, क्या क्या करती रहती हो। आप समझ आइए कि इतनी सर्दी से क्या होता है। तुम पूछ रहती है कि ऊपर आए जिस तरह तुम्हें बारिश से नफरत है, वैसे हमें बार सीढ़ियाँ चढ़ने से नफरत है। मगर अब तो तुम कितने बादल गरज रहे हो। तो फ्रेंड्स पहले एक तो फ्रेंड्स अभी तो फिलहाल आप लोग मौसम के लिहाज से देख सकते हैं, चाहे थोड़ी देर तक और तेज बारिश हो जाए, बिजली भी गिर सकती है। तो ज़रूर आप लोगों को छोटा सा ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को मैं रोज़ कहती हूँ सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करें, हमें दिल से सपोर्ट करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मुझे अपनी दुआओं में याद रखना। तो रुको जरा सबर करो। Day later. तो फ्रेंड्स अब मैं अपना लंच और बोतल रख लेता हूँ बैग में, और हमारी स्कूल वैन भी आने वाली है। उस टाइम मुझे किसी और फ़ोन की आवाज़ आ रही थी, तो आए मैं इसको इन दोनों को। तो फ्रेंड्स ये मेरा बायवान का बैग, इसकी बैग पे ये रखेंगे। देखना फ्रेंड्स कि इस तरह ये जो है ये बैग जितने रखेंगे। स्कूल जा रहे मैं कहता हूँ लोग स्टार्ट कर दिए थे। हाँ स्टार्ट कर दिया था। मैंने कब स्टार्ट किया था, मैं अभी छत से गया था ना। फ्रेंड्स इसको बताएं। अस्सलाम कैसे हैं आप? मैं भी ठीक हूँ और आप भी ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स आज है जुम्मा, तो अभी हम स्कूल जा रहे हैं। आज हमें जल्दी छुट्टी हो जाएगी। अभी हमारा स्कूल लगता है 7:30 पर, और आज 7:30 पर हमारी असेंबली होती है। और जब हमारा स्कूल जब ऑफ होता है, आज जो मतलब जुम्मे वाले दिन होता है, हमारा स्कूल ऑफ 11:45 पर। तो आम दिनों पर हमारा स्कूल होता है 1:30।
तो आज हम जल्दी आ जाएंगे, फिर आपसे मुलाकात करेंगे जुम्मा। तो फ्रेंड्स अभी मैंने उठाई है बोट। तो फ्रेंड्स गाड़ी रखी है, अब हम स्कूल जा रहे हैं। स्कूल जाने के बाद आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। मैं तो दो को पहले मिल चुका हूँ। आज मेरा लैपटॉप भी अनलॉक हो रहा है, मतलब हमारा अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स।